Good morning, dear students. This is a lesson 6, horrible hiccups. हॉरिबल मतलब होता है भयानक. ओके, हिकअप्स मतलब हिचकियाँ. तो जो स्टोरी है ये एक रायना और उसके भाई के बारे में है. रायना वॉज एन अडोरेबल लिटिल माउस. रायना जो है वो एक लवली अट्रैक्टिव माउस थी. शी लिव्ड इन द मेडो विद अ मदर एंड फादर. सो मेडो क्या होता है? घास का मैदान. वहाँ पर वो अपने मम्मी पापा के साथ रहती थी. शी हैड अ लिटिल ब्रदर हैरी. उसका एक छोटा भाई था हैरी, हु वॉज वेरी क्लोज टू हर. वो उसके बहुत क्लोज था और वो दे यूज टू इन्जॉय टुगेदर. दे प्लेड इन द फील्ड. वो खेतों में खेलते थे. दे हैड टी पार्टीज टुगेदर. दे वेंट स्विमिंग एंड क्लाइंब ट्रीज. सब काम वो एक साथ किया करते थे. रायना थॉट दैट हैरी वॉज जस्ट अबाउट द मोस्ट परफेक्ट ब्रदर शी कुड हैव. उसको लगता था मेरे पास सबसे परफेक्ट ब्रदर है. एक्सपेक्ट फॉर हिज वेज ऑफ स्नीकिंग अपॉन अर. स्नीकिंग का मतलब होता है स्पाई. वो उस पर जासूसी करता था, उसको धप ऐसे परेशान किया करता था. दैट वेरी मॉर्निंग इट सेल्फ ही हैड स्टार्टल्ड हर टू सो बैडली दैट शी हैड स्पिल्ड हर जूस ऑल ओवर द टेबल. जैसे आप कुछ काम कर रहे होते हैं, पीछे से आपको आके ऐसे दड़ा देते हैं ना, तो ऐसे उसने अपनी बहन को चौंका दिया और उसके बहन के हाथ में जो रायना के हाथ में जो जूस था वो सब तरफ फैल गया. शी हैड बीन सो अपसेट दैट इट हैड गिवन हर हिकअप्स. वो उसको बहुत बुरा लगा और उसकी हिचकियाँ, हिकअप्स जो है वो स्टार्ट हो गए. हिकअप्स इज हिचकियाँ. एंड नाउ शी कुड नॉट गेट रिड ऑफ दैम. उसको हिचकियाँ स्टार्ट हो गई. शी वॉज नॉट एबल टू गेट रिड ऑफ दैट हिकअप्स. शी हैड ट्राइड ड्रिंकिंग वाटर एंड होल्डिंग हर ब्रेथ बट द हिकअप्स जस्ट वुडंट गो अवे. उसने पानी पिया, अपनी ब्रेथ को होल्ड किया, सब कुछ करके देखा, पर उसकी हिचकियाँ, उसके हिकअप्स बंद नहीं हुए. फर्स्ट शी वेंट टू स्कंक्स हाउस. वो अपने दोस्त स्कंक के घर गई. हेलो स्कंक, शी सेड. हेलो, हाउ आर यू टुडे? उसने पूछा, ऐसे अपने दोस्त से बात करने गई. तो स्कंक ने उसको बोला, आई एम हिक फाइन, सेड रायना. रायना, बट हिक आई हैव हिक द हिकअप्स. हिक आई कांट गेट रिड ऑफ देम. हिक इज ऐसे. I noticed, said skunk. Perhaps if you stand on your head, तो your hiccups will fall out. उसको skunk ने सजेशन दिया, अगर तुम अपने सिर के बल खड़ी हो जाओगी तो ये तुम्हारे हिकअप्स बंद हो जाएंगे. She suggested, that's why I always do and it works great for me. तो उसने बोला, हाँ ये मैं हमेशा करती हूँ और ये काम भी करता है. Toodaloo, she slashed off without another word. So Raina stood on her head and waited for a very long time. तो वो अपने सिर के बल खड़ी हो गई on her head और उसने बहुत समय तक वेट किया. It was difficult because with every hiccup she would lose her balance and have to start all over again. जैसे ही उसकी हिचकी आती उसका बैलेंस डिस्टर्ब होता और उसको वापस से स्टार्ट करना पड़ता. While she was doing this, a frog hopped up. जब वो ये सब कर रही थी तो एक फ्रॉग उसके पास आया. फ्रॉग इज मेंढक. What are you doing, रायना? उसने पूछा, रायना तुम क्या कर रही हो? He asked Raina. Raina started to tell him, but suddenly a really huge hiccup came out and the frog said. रायना ने उसको स्टार्ट किया बताना मुझे क्या हो रहा है. अचानक से उसको बहुत जोर से हिचकी आई. Oh my God! It seems standing on your head has given you the hiccup. तुम ये जो अपने पैर सिर के बल खड़ी हो ना, शायद यही सीन है, तुमको हिकअप्स स्टार्ट हो गए इसकी वजह से. यू शुड ट्राई हॉपिंग ऑन वन फुट वेल पैटिंग ऑन योर टमी. तुम एक काम करो, अपने आप को हम हॉपिंग मतलब होता है टू मूव बाय जंपिंग ऑन. एक पैर पे खड़े होके कूदो और अपना जो एक हाथ है उसको अपने पेट पे रख के और तुम एक हाथ नीचे रख के कूदना शुरू करो. ओके, यू शुड ट्राई हॉपिंग ऑन वन फुट. एक पैर पे कूदो विद पैटिंग योर टमी और अपने पेट पर ऐसे ऐसे एक हाथ से पैट करो. पैटिंग करना होता है टचिंग समवन विद अफेक्शन, ऐसे. ही ऑफर्ड हेल्पफुली. थैंक हिक यू बट एज शी लुक्ड अप फ्रॉग हैड ऑलरेडी हॉप्ड ऑफ टूवर्ड्स द पॉन्ड. जब उसने ऊपर देखा तो फ्रॉग वापस अपने पॉन्ड में चला गया. हॉपिंग ऑन वन फुट एंड पैटिंग हर टमी साउंडेड सिली टू रायना. एक पैर पे खड़े होकर अपने पेट को पैटिंग ऐसे तपतपाना वो उसको बहुत अजीब लग रहा था. बट द हिकअप्स वर गेटिंग वर्स. उसको हिकअप्स से बहुत प्रॉब्लम हो रही थी. एंड शी वॉज विलिंग टू ट्राई एनीथिंग इफ इट कुड वर्क. इट वुड मेक देम गो अवे. उसने सोचा मैं सब कुछ ट्राई कर लूँगी, बस मेरी हिचकियाँ बंद हो जाए. बट no matter how hard she hopped and patted, the hiccups wouldn't go away. उसने बहुत कोशिश की लेकिन हिकअप्स बंद नहीं हुए. Oh no, she said as she began to walk home. Perhaps I will have hiccups for the rest of my life. मैं जब वापस अपने घर की तरफ जाने लगी तो उसने कहा, अब तो मुझे लग रहा है पूरी ज़िंदगी मेरे ऐसे ही हिकअप्स चलते रहेंगे. I will be known as the hiccup mouse. सब मुझे हिकअप माउस बुलाना शुरू कर देंगे.
मे बी का मतलब शायद आई विल नॉट बी एबल टू गो इन टू द लाइब्रेरी अगेन एज द लाइब्रेरियन विल श्योरली टेल मी आई एम टू नॉइजी टू बी देयर। तो उसने सोचा अब तो मैं लाइब्रेरी भी नहीं जा पाऊंगी, क्योंकि मैं वहाँ जाऊंगी और ऐसे हिचकी आएगी तो लाइब्रेरियन मुझे क्लास में नहीं, वहाँ लाइब्रेरी में नहीं बैठने देगी। and I can forget about ever playing hide and seek because everyone will find me। अब मैं हाइड एंड सीक छुपन छुपाई भी नहीं खेल पाऊंगी, क्योंकि मेरी हिचकियों की वजह से मुझे कोई भी पता कर लेगा मैं कहाँ पर छुपी हुई हूँ। बट नाउ शी वॉज अ बिजी फीलिंग मिजरेबल दैट शी हैड हार्डली नोटिस वेयर शी वॉज गोइंग। वो इतना ज़्यादा परेशान हो गई थी, वेरी अनहैप्पी, मिजरेबल मतलब शी वॉज वेरी अनहैप्पी दैट शी हार्डली नोटिस वेयर शी वॉज गोइंग। उसने ध्यान भी नहीं दिया वो किस तरफ जा रही है। जस्ट देन हैरी जम्प्ड आउट ऑफ द बेरी बुश। उसके पीछे से उसका भाई अचानक से बेरी बुश से एकदम से निकला, होल्डिंग अ लार्ज जूसी बेरी। उसके हाथ में एक बड़ी सी जूसी बेरी थी। रायना लुक व्हाट आई फाउंड। और रायना देखो मेरे को क्या मिला, ही एक्सक्लेम। ही जोर से चिल्ला के उसने बोला। बट रायना वॉज टायर्ड ऑफ बीइंग सरप्राइज बाय हर लिटिल ब्रदर। वो बहुत परेशान हो गई थी, पहले भी उसके भाई ने उसको इस तरह से किया था तो उसकी हिचकियाँ स्टार्ट हुई थी। एंड शी हैड इनफ। तो वो कहती है अपने भाई से, वो बोलती है हैरी हाउ मेनी टाइम्स आई हैव टोल्ड यू नॉट टू। तो वो कहती है हैरी तुम इस तरह से मत करो, कितनी बार तुम्हें समझाया। शी स्टार्टेड टू से देन शी स्टॉप्ड एंड अ ह्यूज स्माइल स्प्रेड अक्रॉस हर फेस। अचानक से उसके चेहरे पे एक बहुत स्माइल आ गई और वो एकदम से रुक गई। शी रियलाइज दैट हर हिकअप्स वर गॉन। उसने रियलाइज़ किया उसके हिकअप्स जो हैं वो गायब हो गए। हैरी हैड सरप्राइज हर सो मच दैट द हिकअप्स हैड डिसअपियर्ड। हैरी ने एकदम से उसको चौंका दिया, सरप्राइज किया कि उसके हिकअप्स अपने आप ही गायब हो गए। डिसअपेयर मतलब गायब होना। ओह हैरी शी सैड एंड देन शी थ्रू हर आर्म्स अराउंड हिम एंड गेव हिम अ गाइगैंटिक हग। अपने उसने क्या किया, उसने अपने भाई को अपने हग किया। हग मतलब अपने भाई को ऐसे बाहें लेकर उसने अपने भाई को गले लगाया। थैंक यू यू क्योर्ड मी ऑफ दोज हॉरिबल हिकअप्स। उसने बोला अपने भाई को थैंक यू भाई, तुम्हारी वजह से मैं आराम से मेरा क्योर्ड मतलब मेड हेल्दी, तुमने मुझे वापस से ठीक कर दिया और मैं इस हॉरिबल हिकअप्स से मैं फ्री हो गई। शी क्राइड देन शी एंड हैरी वेंट ऑफ टू शेयर दैट डिलीशियस बेरी। बहुत अच्छा चैप्टर है, आप इसको पढ़िए। मैंने वैसे क्लास में ऑनलाइन पढ़ाया है आप लोगों को, फिर भी दोबारा इसको सुनिए और किसी को कोई दिक्कत है तो मुझे व्हाट्सअप करिए, बात करिए। थैंक यू बेटा।